पे जब है आई ये लो बड़ी सॉलिड मस्ती छाई. आई डोंट नो व्हाई आई जस्ट वांटेड टू सिंग दैट सॉन्ग. हेलो एवरीवन, वेलकम टू अ क्यू एंड ए. बहुत सारे क्वेश्चंस है आज, सो आई एम गोना गेट राइट इनटू देम. सो द फर्स्ट वन, आई डोंट हैव अ स्क्रीनशॉट ऑफ इट, बट इतने सारे लोगों ने कमेंट करके पूछा दैट हेली डिड यू बाय अ न्यू फोन बिकॉज योर फोन वॉज ऑरेंज. गर्ल, इट वॉज ऑरेंज एंड ब्रोकन, लाइक सी. So it has cracked because it's a glass back. Now मेरे हाथ से slip हो जाता है. So I now put 100 रुपए वाले covers on it. The last one was a dark blue because of which इतने सारे questions आए थे कि अरे तेरा phone तो orange था, अभी black कैसे? Black नहीं, dark blue था, सिर्फ 100 रुपए वाला cover था, तो it's the same phone. I'm not changing it until this stops working. Okay. First question: How to get that josh in you to do cleaning? Start with a small corner, and उस small corner करने के बाद how you feel is going to be the josh. Like right now my bed is a mess and so are three more corners. So I will start with one corner and it instantly makes me feel good ki yaar before versus after sahi lag raha hai, let's do the other ones too. So that's how you can do it. What food you will prefer for these days? I will prefer food which is easy to cook, does not take a lot of time, and if you want I can share my recipes with you because I have learned three new recipes already and yeah, I can do that. Also, how I cook my food is, if I have vegetables at home, first I will cook them. They can get bad fast. And जो pasta वास्ता है ना, वो मैं बचा कर रख रही हूँ, क्योंकि वो सब खराब नहीं होता. How to stay focused? Mostly regarding studies, I can't concentrate. Same. I signed up for an online finance का course and मुझे बिल्कुल motivation नहीं हो रहा पढ़ाई करने में. So how you can stay focused is get rid of all your distractions. The only thing I do when I'm not studying or not doing work is I watch something on YouTube या तो Netflix या Hotstar, and it's not doing good for you. दिन के दो घंटे side पर रखना, like I don't allow myself only to be near these apps. And that's how you can start concentrating dheere dheere. How to study properly without online classes? A very good question, kyunki sabke paas itna paisa nahi hota online classes ke liye spend karne ke liye yaar. So your books are going to be your best friend. I have still saved my 8th standard ki French ki books and I do refer to them whenever I feel like, oh, I want to start learning French again. So your old books or your current ye standard ke books, they'll help you a lot. Aur aap internet se past question paper nikal sakte ho, wo solve karne ka try kar sakte ho. That's a good way. Aap safe kaise reh rahe ho aur bore maar raha hai, kya karu? Main safe kaise reh rahi hu? Main ghar ke bahar bilkul nahi ja rahi. अगर ग्रोसरी लानी है तो आउट ऑफ 10 9 टाइम्स हम सिर्फ डैड को भेजते हैं इन द सेम पेयर ऑफ क्लोथ्स विद द सेम शूज, एंड जब भी वो वापस आते हैं उनको घर के बाहर ही शूज निकालने होते हैं, एंड यू गॉट टू पुट इट इन अ सेपरेट बैग एंड कीप देम असाइड. लाइक जो भी चीज बाहर से घर में आ रही है उसको एकदम ऐसे साइड पर रखना है. Don't let it come in contact with anything. हमने तीन लोगों के लिए तीन अलग सोफा के पेसेस डिसाइड किए, कोई एक दूसरे के जगह पे नहीं बैठता. स्टे एट होम एंड यू बी सेफ. मैंने इटली के एक इंसान का वीडियो देखा था कि इटली में तो बहुत ज्यादा हो गया था ना, द ओनली वे ही केप्ट हिमसेल्फ सेफ वॉज बाय नॉट लीविंग हिज हाउस. बोर का क्या सीन है? यू नो इट, मैं टू डू लिस्ट बनाती हूँ. हे, आई एम रियली जेलस फॉर योर हेयर, कैन यू प्लीज रिकमेंड एन ऑयल? हाय, थैंक यू, बहुत ज़्यादा फ्लैटर हो गई मैं. फॉर एन ऑयल आई हैव बीन यूजिंग एक्टे का रेड अनियन हेयर ऑयल. इसके ऊपर पूरा वीडियो बना रखा था, आई लिंक द वीडियो इज वेल. कैन यू सजेस्ट सम गुड शोज और सीरीज टू वॉच ऑन नेटफ्लिक्स टू बिंज? हाँ, नेटफ्लिक्स होने के बावजूद द ओनली थिंग्स आई हैव वॉच्ड ऑन नेटफ्लिक्स इज लिटिल थिंग्स, मुरम्बा एंड शार्क टैंक, दैट्स इट. एंड नेटफ्लिक्स भी मैंने नहीं खरीदा था, मेरे पेरेंट्स ने खरीदा, तो वो लोग रोज कुछ एक दो नए मूवी देखते हैं एंड मैं सिर्फ शार्क टैंक देखती हूँ. So I'm not the right person to ask recommendations for, but my friend Aritra, Lord Aritra, you've seen his travel vlogs. He made this amazing list of shows. He has good recommendations also. Okay, unka choice bahut acha hai. So I'm leaving the list right here. If you like it, please follow him on Instagram to say a thank you, yaar, because unhone bahut mehnat se banayi hai. Fitness tips, please. Just move your body, baby. Yeah, that's a fitness tip. Just do anything. I will still leave a few links to my favorite free workouts on YouTube. My friend Tanvi, she has just opened her channel and her workouts are amazing. Zumba ke workouts main link kar dungi ek do niche YouTube ke. And dance ones kar lo thoda. Shamak India ke official page pe, I think they go live almost every day. तो उनका लाइव ज्वाइन कर लो, बहुत सारे लोग लाइव आते हैं. सो जस्ट डू एनीथिंग व्हिच इन्वॉल्व्स नॉट सिटिंग. हाउ टू बी प्रोडक्टिव? रियलाइज व्हाट यू वांट फ्रॉम योर लाइफ, बिकॉज़ एवरी टाइम जब हम काम करते होते हैं वी लाइक अरे यार काम नहीं करना,
तो जब काम नहीं करना तब क्या करना होता है. स्टॉप वॉचिंग थिंग्स, लाइक ये वीडियो ठीक है देख लो, बट स्टॉप वॉचिंग थिंग्स, क्रिएट योर ओन थिंग, स्टॉप कंज्यूमिंग, स्टार्ट क्रिएटिंग. That's how you can be productive. जो लोग घर से निकल रहे हैं बिना डर के उनका क्या करें? उनसे दूर रहो. If they don't understand, then it's their problem. आप उनको नहीं समझा सकते. अगर ये आपके कोई परिवार वाले हैं तो उनसे झगड़ाई कर लो कि आप मेरे नजदीक मत आना फिर. Like tell them कि अगर आपको आपकी सेफ्टी की नहीं पड़ी तो मेरे लिए तो सोचो यार कि by going out you are not just endangering your life, you're endangering my life also. So घर पे कोई है तो उनसे झगड़ा कर लो. झगड़े के बाद भी नहीं सुनते तो अपने कमरे से बाहर मत निकलो. अगर आपको प्राइवेट कमरा नहीं है देन मेक श्योर कि आप प्रिकॉशंस ले रहे हो. आप उनके नज़दीक मत बैठना. खाना तो बिल्कुल शेयर मत करना. पानी का अपना अलग से बॉटल रखना एंड बार बार हाथ धोना एंड बार बार नहाते रहना. मेन बार बार गर्म पानी पीना बिकॉज आई हर्ड कि दिस वायरस इज गोइंग टू अफेक्ट योर लंग्स. तो गर्म पानी पीने से शायद थोड़ा हेल्प हो सकता है. सो यू कैन टेक मोर प्रिकॉशंस फॉर योरसेल्फ इफ योर फैमिली मेंबर इज गोइंग आउट. डज योर मदर स्कोल्ड यू फॉर वेयरिंग शॉर्ट क्लोथ्स? शी डजंट स्कोल्ड मी बट समटाइम्स शी बी लाइक आसो कपड़ा पहना चाहिए. मतलब ये क्या कपड़े पहने यार. तो होता है मेरे साथ कभी कभी बट इट्स चिल नाउ. इवन आई हैव मेड हर यूज टू वेयरिंग शॉर्ट्स तो चलता है. हाउ टू नॉट बी ओनली इन बेड एंड गेट मोटिवेटेड टू डू समथिंग प्रोडक्टिव? अंशिका सेम. बेड अगर सामने हो ना बेड पे पटकने का ही मन करता है. पहले आपका माइंड क्या ट्रिक प्ले करेगा, अरे लेट के काम कर लेता है और बैक को आराम मिलेगा. बट वो कभी ऐसे नींद में बदल जाता ना समझ में नहीं आता. सो स्टे अवे फ्रॉम द बेड इफ पॉसिबल. प्लीज़ कोई अलग कमरे में जाके काम करो जहाँ आपका बेड आपके नज़रों के सामने ही ना हो. बट अगर वो पॉसिबल नहीं है तो अपने ही रूम में कहीं और एक ऐसा वर्क स्टेशन बना लो, लाइक डाइनिंग टेबल के ऊपर या ज़मीन पे. बट एक अलग कोना बना दो आपके घर में फॉर वर्क. दैट्स हाउ यू कैन डिस्टिंग्विश कि काम वो जगह पे, आराम एक जगह पे. डोंट मिक्स द टू इन द सेम प्लेस. व्हाट इज योर फेवरेट स्नैक वाइल क्वारंटीनिंग? भाई स्नैकिंग मैं नहीं कर रही हूँ. लाइक इफ आई स्टार्ट स्नैकिंग तो मैं बहुत ज़्यादा वेट गेन कर लूँगी. बट इफ आई हैव टू स्नैक तो मैं फ्रायम्स लेके आई हूँ मेरे रेगुलर ग्रोसरी स्टोर से. बेसिकली वो कच्चे चिप्स होते हैं जिनको घर पे तलना होता है. सो आई लाइक दैट मोर क्योंकि एक तो मैं फ्रेश खा सकती हूँ एंड सेकेंडली घर का तेल यूज़ हो रहा है. ब्राउन पेरेंट्स कीप्स स्कोल्डिंग मी फॉर यूजिंग माई फोन, वॉट टू डू नाउ? आई डोंट थिंक इट्स अबाउट ब्राउन पेरेंट्स. आई थिंक एनी पेरेंट्स वुड स्कोल्ड अस फॉर यूजिंग आवर फोन क्योंकि वो हमारा भला चाहते हैं. एंड पूरा दिन फोन यूज़ करने से हमारा कोई भला नहीं हो रहा. बिकॉज एज आई सेड यू नीड टू क्रिएट मोर देन कंज्यूम. तो तभी ही आप कुछ प्रोडक्टिव करोगे लाइफ में. तो यार आई नो यू गोइंग टू हेट मी फॉर सेइंग दिस बट वो लोग सही कह रहे हैं. अगर आपको आपका नाम करना है, अगर आपको लाइफ में कुछ बनना है तो आपको कुछ बनाना पड़ेगा जिससे आपका नाम हो. तो यू गॉट स्टॉप यूजिंग योर फोन बिकॉज इट्स सो ईजी टू ओपन अ न्यू टैब यार. लाइक द सेकेंड मेरा माइंड ब्लॉक हो जाता है ना एडिटिंग करते वक्त, आई डोंट इवन रियलाइज. जब मैंने रिफ्लेक्स से गूगल क्रोम खोल के यूट्यूब खोल के मैम वॉचिंग अनदर वीडियो, 5 मिनट बाद रियलाइज हो रहा कि व्हाई एम आई वॉचिंग दिस, wasn't I supposed to be working right now? But then it occurs to me, oh, मुझे बोर हो रहा था इसलिए मैंने खोल लिया. So yeah, just stay away from electronics at this point of time and create something of value in your life. कितने सारे लोग बोलते हैं यार I've just realized मेरी कोई हॉबी नहीं है. It's not good. Then what are you living for? पैसे कमाओ, पैसे उड़ाओ. इस जिंदगी का मतलब ही क्या है फिर? Like just money. So find a hobby. Stay away from your phone. It's good for you only. So just novels. सो माई फेवरेट ऑथर इज स्पेंसर जॉनसन. पहले मैंने सोचा था कि नॉवेल्स का रिकमेंडेशन बनाते हैं बट आई थॉट कि ये टाइम पे तो कोई खरीद नहीं सकता. देन इट अकर्ड टू मी कि किंडल. फिर मुझे लगा कि किंडल वाला टैबलेट सबके पास होता नहीं, मेरे ही पास नहीं है. देन इट अकर्ड टू मी कि किंडल का ऐप भी होता है. सो यू कैन एक्चुअली डाउनलोड द किंडल ऐप और आई सी इफ आई कैन फाइंड अदर बुक रीडिंग एप्स एंड आप वहाँ पे बुक परचेज कर करके रीड कर सकते हो. सो माई फेवरेट ऑथर इज स्पेंसर जॉनसन. यार सारे के सारे बुक्स उनके बहुत अच्छे हैं बट आई लाइक आकृति राणा के बुक रिकमेंडेशंस अ लॉट, लाइक superb. So I will link her Instagram down below so that you can go to her profile and check her book recommendations. My eyes are tired of watching TV or social media, Prime etc. and I'm not into something else. You know, I experienced that for the first week कि मेरी आँखें इतनी भारी और इतनी dry हो गई कि at one point of time I was worried कि मैं अंधी ना हो जाऊँ. So that was my whole point of finding your hobby यार कि जिंदगी में करना क्या है. भाई पैसे कमाना, पैसे उड़ाना इज नॉट आइडियल. फाइंड योर गोल इन लाइफ एंड फाइंड योर हॉबी.
ये दो चीज कर लो क्वारंटीन में अगर अभी तक नहीं है तो. इफ यू स्ट्रगलिंग टू फाइंड अ हॉबी आई कैन गिव यू फ्यू ऑप्शंस. अगर आपको कुछ आर्टिस्टिक में जाना है तो वी हैव टू ऑप्शंस, मेकअप एंड पेंटिंग. पेंटिंग बेसिकली दोनों सेम ही है, एक आपके चेहरे पे करना होता है और एक पेपर पे करना होता है. इफ यू लाइक म्यूजिक तो या तो आप गा सकते हो या तो कोई इंस्ट्रूमेंट सीख सकते हो. अगर आपके घर पे इंस्ट्रूमेंट नहीं है, जैसे मेरे घर पे कोई इंस्ट्रूमेंट नहीं है, तो आप अपना वॉइस ट्रेन कर सकते हो. देयर आर अ लॉट ऑफ फ्री वॉइस ट्यूटोरियल लेसन्स ऑन यूट्यूब, या तो पेड वर्जन भी है, तो आप एक हाथ फ्री ट्राई करके देखो, मजा आता है तो कुछ पैकेज खरीद सकते हो. एंड व्हाट अदर हॉबी कैन यू पिक अप? रीडिंग ट्राई कर लो. रीडिंग नहीं पसंद तो लिसनिंग ट्राई कर लो. ये दोनों वर्जन है, रीडिंग के लिए किंडल है, लिसनिंग के लिए ब्लिंकिस्ट है. देयर इज लॉट ऑफ हॉबीज टू पिक अप फ्रॉम. ओके, टू वेरी सिमिलर क्वेश्चंस. व्हाट शुड वी डू इन फ्री टाइम एज ऑल शॉप्स आर क्लोज्ड? तो ब्रेड वेड भी नहीं ला सकते एंड क्या बनाए. And second question is, what are you doing to remove your boredom? So I think I've answered the second one so many times now ki I'm just looking for new things to do and basically keeping myself busy. Because wo kahawat hai na, khali dimag shaitan ka ghar. I have experienced it. Mujhe itni baar anxiety hui hai na ye do hafton mein ki I am not letting my mind be idle for a lot of time and I have stopped watching news. Kyunki news mujhe bahut hi zyada affect kar deta hai when I see something deteriorate. So what I'm doing is I'm taking my precautions and avoiding to remember कि अभी दुनिया में क्या चल रहा है, तो ही मैं happy रह पा रही हूँ. And what to do in the free time? I just told you about the hobby. So find a hobby, find a purpose in your life and follow it. Mystery behind your super flawless skin, यार कशल कितना ज़्यादा आप मुझे चने के झाड़ पे चढ़ा रहे हो. कुछ flawless flawless नहीं है, but I have been doing my skincare very regularly. So I was this girl जिसको skincare पे पहले विश्वास नहीं था. तो मुझे स्किन केयर पे पहले विश्वास नहीं था, बिकॉज आई वुड थिंक कि यार केमिकल्स ही होता है, क्रीम बनता कैसे? क्रीम तो केमिकल से ही बनता है. सो हाउ इज इट गोइंग टू डू गुड फॉर माय बॉडी? एंड देन आई फिगर्ड कि ओके, द काइंड ऑफ एनवायरनमेंट दैट आई एम लिविंग इन, ऑलरेडी इतना डस्ट और पोल्यूशन आ रहा है मेरे स्किन पे कि वो पहले के ज़माने में नहीं आता था. इसलिए पहले नेचुरल इन्ग्रीडियंट्स चल जाते थे, बट नाउ बिकॉज ऑफ द एडवर्सिटीज यू हैव टू यूज समथिंग आर्टिफिशियल टू. एंड यार मेरे स्किन में फ़र्क तो बहुत आया है, काफ़ी फ़र्क आया है. सो आई हैव बीन डूइंग माई स्किन केयर वेरी वेरी रेगुलरली. तो आपके पास घर पर जो भी प्रोडक्ट्स हैं आप वो यूज़ करो, अच्छे से यूज़ करो. एंड सून आई मेक अ वीडियो ऑफ DIY स्किन केयर एट होम, फ्रॉम क्लेंजर टू टोनर टू स्क्रब टू मास्क टू मॉइस्चराइजर, एवरीथिंग फ्रॉम किचन इन्ग्रीडियंट्स, ताकि अगर आपका कुछ खत्म भी हो जाए तो आपकी स्किन केयर रुकनी नहीं चाहिए. आइसोलेशन वार्ड्स विल बी मेड इन माई सिटी, विल दैट बी हार्मफुल बिकॉज कोरोना पेशेंट्स विल बी केप्ट? सेकेंड इज, कैन वी इन्वाइट फ्रेंड्स टू आर होम? पहले सेकेंड क्वेश्चन का आंसर देती हूँ, नो एंड ओ नो. बिकॉज एक तो आपको ये नहीं मालूम कि फ्रेंड के फैमिली मेम्बर्स कहाँ कहाँ होके आ रहे हैं, अगर ग्रोसरी लेने भी जा रहे हैं तो क्या वो लोग सेफ है कि नहीं, आके नहाते हैं कि नहीं. सो फ्रेंड्स इज अ बिग नो नो नो. अबाउट द आइसोलेशन वार्ड्स, यार मेरे पास कोई डिग्री या कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है कि मैं आपका क्वेश्चन का पक्का वाला आंसर दे सकूं, बट मेरे ओपिनियन में आई थिंक यू शुड बी सेफ एज लॉन्ग एज यू आर इन योर हाउस. मत निकलो बाहर, ट्रीट इट एज एन इमरजेंसी एंड यू शुड बी सेफ. डू यू हैव अ बाथटब? नो यार, फॉर द लॉन्गेस्ट टाइम एक्चुअली मैं मेरे ये साल के बर्थडे के लिए खुद को बाथटब ही गिफ्ट करने वाली थी, बट माई फ्रेंड जस्ट मेड मी रियलाइज द अमाउंट ऑफ वाटर दैट इज गोइंग टू बी यूज इन वन सिंगल बाथ फॉर अ बाथटब. सो थिंकिंग दैट आई हैव कैंसर कि यार मुझे नहीं चाहिए बाथटब. ऑलरेडी शावर में पानी कितना वेस्ट होता है, तो बाथटब में तो और कितना ही वेस्ट होगा. सो नो, आई डोंट हैव अ बाथटब एंड आई डोंट थिंक आई विल ओन वन. विच सैनिटाइजर शुड बी यूज, एल्कोहल और एल्कोहल फ्री? अगेन मेरे पास कोई डिग्री या कोई सोर्स नहीं है जिससे कि मैं आपको बराबर वाला आंसर दे सकूँ, बट मैंने सुना है कि एल्कोहल वाला ज़रूरी है, तो मैं करंटली एल्कोहल वाला यूज़ कर रही हूँ. हाउ टू डील विद कोरोना वाली एंग्जाइटी? I have experienced it so much. इतनी anxiety हुई है ना मुझे इतने time में कि I've been talking to my friends, and apart from that, our government has launched a helpline where you can talk to professional mental health care experts आपके anxiety के बारे में and they will help you to solve it. तो ये है वो number और मैं नीचे भी लिख दूंगी अगर आपको video के बाद आराम से call करना हो तो. So definitely call them, take the help of experts. It's free. तो it will take time, but अंदर से ठीक होने की इच्छा रखेंगे तो हम ठीक हो पाएंगे. लेट्स नॉट अलाउ आवर सेल्फ टू गेट ड्राउंड इन एंग्जाइटी, क्योंकि यू नो समटाइम्स व्हाट हैपेंस इज जो भी एंग्जाइटी होता है ना, आसपास वाले आपको बहुत अटेंशन देने लगता है एंड जाने अनजाने में आपको अटेंशन अच्छा भी लगने लगता है. सो लेट्स रियलाइज दैट कि एंग्जाइटी हमारे लिए अच्छी चीज़ नहीं है एंड वी शुड फिक्स इट.
सो वो माइंड सेट रखेंगे तो डेफिनेटली हम ठीक हो पाएंगे. योर गो टू नॉन पेरिशेबल फूड ओट्स. एक्चुअली ओट्स फिर भी पेरिशेबल है बट दे लास्ट मोर देन वेजिटेबल्स. तो मैंने ओट्स का बहुत सारा स्टॉक कर लिया है घर पे. ओट्स में से डोसा बनते हैं, पैनकेक बनते हैं, ओट्स एंड मिल्क खा सकते हैं, उसमें स्मूदी बन सकते हैं. तो आई लव ओट्स. वॉट पॉजिटिव थिंग यू फाइंड बाय स्टेइंग होम अदर देन इट्स प्रिवेंटिंग द स्प्रेड ऑफ कोरोना? अगेन बहुत किसी भी बात बोलने वाली हूँ बट दैट इज़ व्हाट आई बिलीव कि नेचर में बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट है एंड फैमिली के साथ वक्त बिताने मिल रहा है. दीज आर टू पॉजिटिव थिंग्स आई सी आउट ऑफ दिस. नॉट जस्ट दैट, आई थिंक द थर्ड पॉजिटिव थिंग इज हम फास्ट स्पीड पर चलने की बहुत आदत रखते हैं. वी आर वेरी यूज टू भाग दौड़ भाग दौड़ भाग दौड़, बट फॉर द फर्स्ट टाइम, फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम हमें मौका मिला है टू स्लो डाउन एंड थिंक कि हम क्यों कर रहे हैं, हम जो कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं. What is our purpose in life? What is our end goal? What is the ultimate thing that we want to achieve? So that I think is very nice कि हमें ऐसा अपॉर्चुनिटी मिला है. हमारे डैड और ग्रैंड पेरेंट्स उनको अपने लाइफ में नहीं मिला था ऐसा अपॉर्चुनिटी यार. हम तो बहुत यंग है और हमें चांस मिला ये सब सोचने के लिए. So I think that is the thing I'm most grateful for. Work from home, concentration level zero, want to be with family or mobile. And all time sleepy, what to do? I can relate to you. I can relate to you so much. So you have to set a schedule. Family time ke liye fix time rakho. Jab bhi aap sab saath mein aaoge, saath mein baith ke khana khao. And mobile ke liye bhi alag se time rakho. Ek limit rakho, warna aapse bilkul kaam nahi ho paayega. स्लीपिंग की बात ये है कि डोंट स्टे इन योर बेड. उठ के तुरंत मुंह धो लो या ब्रश कर लो या कुछ भी कर लो, बट जस्ट वेक अप. ट्रीट दिस एज अ नॉर्मल डे. ओनली देन विल यू बी एबल टू गेट आउट ऑफ दैट माइंडसेट एंड डू समथिंग एंड अचीव समथिंग. आई हैव ऑलरेडी ईटन ऑल माई क्वारंटीन स्नैक्स. यार नौशीन, आई लव्ड सो मच व्हेन आई सॉ योर क्वेश्चन. इट्स गुड दैट यू ऑलरेडी ईटन योर स्नैक्स बिकॉज आर बॉडी डज नॉट नीड स्नैकिंग. वी डू इट ओनली बिकॉज वी क्रेव इट. Our body only needs 3 good meals. So it's good that you've eaten your snacks. Now you will not be eating unhealthy. So maybe this is the best time for you to start working out and start looking after your health. So don't worry, just keep emergency food with you. कि अगर घर पे कोई meal कभी ना बना हो या अगर आप अकेले रह रहे हो and sometime if you're not able to cook, तो उसके लिए emergency में locker में कुछ रख देना. You can snack on fruits. If available, अगर आपके बिल्डिंग में आते हैं कोई फ्रूट या सब्जी वाले, एंड यू कैन स्नैक ऑन ड्राई फ्रूट समटाइम्स, लाइक 6 बादाम आप खा सकते हो, बट अदरवाइज यू डोंट नीड स्नैक्स. ओह, दोज आर ऑल द क्वेश्चंस. वाओ, दिस फेल्ट लाइक अ रैपिड फायर. आई एम सो हैप्पी दैट वी वर एबल टू डू दिस Q&A. इफ यू हैव एनी मोर क्वेश्चंस यू कैन लीव देम डाउन बिलो. एक्चुअली आई एम गोइंग टू शूट अ Q&A विद माय पेरेंट्स, सो यू कैन लीव क्वेश्चंस फॉर माय पेरेंट्स डाउन बिलो एंड वी विल आंसर देम इन अ वीडियो वेरी वेरी सून. अंटिल देन, गुड बाय.